वही वेलकम। आज की फार्म विजिट में मैं जो न्यूजीलैंड स्कॉप डक्स लाया था अपने घर पे रखी थी, वो भी आज फार्म पे लेकर आया हूँ। और बाकी थोड़ा सा फार्म विजिट एज यूजुअल एवरी में अंदर हूँ मैं। आज मौसम भी अच्छा है, थोड़ी सी बारिश हो रही है बाकी, लेकिन ठंड नहीं है, मज़े वाला मौसम है। तो here we go. Sharaj, how's your farm visit? Good. Good? Yeah. What are you doing now? Just looking at animals. Just looking at the animals. Yeah. Show me what you got here. We have like chickens and some peacocks over there. Some like a bird. Tell me again. What you got? Like they're like chickens over there. And like there's mostly chickens over there. And they're like a chicken laying eggs just right over there. Oh, chicken laying eggs there, and the peacocks there. Yeah. What else you got here? Now like there's like a cage with the birds in it. Okay. And there's some like Talk loud. there's some chickens in there too. But Okay. they're in like, but the chickens are not with the birds. The birds and chickens are have separate cages. Okay. So you got peacocks here. बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, मुझे बहुत पसंद है। तो ये रेडी फॉर ब्रीडिंग है, सून इनके एग भी आ जाएंगे। मतलब ब्रीडिंग एक्टिविटी ये लोग कर रहे हैं। ये क्या जिन दोनों का है वो उन दोनों का है, तो इनको पुश करेंगे यहाँ से निकलो। ये लास्ट वीक एग से और इस वीक इसके दो बच्चे आ गए हैं। ये देखिए, ये इसके दो बच्चे आ गए। उस कोने वाले के अंडे हैं, बेबीज। ये दो बच्चे हैं, ये दो पेयर्स हैं इनके हैं। और इस वाले डक में केज में जो है न्यूजीलैंड स्कॉप डक्स हमने छोड़ दिए हैं। और ऊपर ये 3 प्रिंसेस पैरट्स। तीन ये ऊपर बैठे हैं, चौथा ये, और ये ब्रीडिंग पेयर साइड में। तो ये मैं आ गया अभी ये पिजन्स वाले केज में जो एवरी के अंदर है। और यहाँ पे भी कुछ अंडे आए हुए हैं, शायद एक बच्चा भी है। ये इंडियन फेंडल का है और ये भी यहाँ पे नेस्ट बॉक्स बना रही है। ये 2 पेयर हैं और ये आई थिंक इसने बच्चा किया हुआ है, देखते हैं। हाँ ये देखें, ये एक बच्चा आया हुआ है, इसका एक अंडा था, एक ही बच्चा आया हुआ है। चलो
इसका भी बच्चा आ गया और ये भी इधर है। ये डिस्टर्ब हो रहे हैं, मैं बाहर निकलता हूँ। बेटा अरे